अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं। ये देखिए हमारे पास टैब है और ये गवर्नमेंट की टाइप है, हॉस्पिटल से है दोस्तों। इसका जो है पावर ऑन का प्रॉब्लम है और ये किसी के पास गई भी है, वो चेक भी होती रही है क्योंकि इसके पेच वगैरह नहीं है। और ये साइड पे जो दिखाया जा रहा है, इसके कोने में साइडों पे इसके छोटे छोटे स्क्रू लगे हुए हैं दोस्तों, तो वो भी मैंने आपको बता दिए। और यहाँ पे जो साइड पे सिम वाला ऑप्शन है, यहाँ पे भी 2 इसके लगे हुए होते हैं, देखें वो खुले हुए हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से खुलती है। ये भी आपको दिखा देते हैं कि बाज़ वक़्त अगर आपके पास आ जाए तो आपको जो है किसी भी किस्म की परेशानी नहीं होनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि मेरी कोशिश ये होती है कि मेरे पास जो भी चीज़ आए बनने के लिए मैं उसकी वीडियो बना के यूट्यूब पे डाल दूँ, ताकि 100 में से एक बंदा भी हो ना जिसको मजबूरी हो और वो यूट्यूब पे सर्च मारे तो उसको जो है ना उस टॉपिक पे वीडियो मिलनी चाहिए। हक़ यही होता है। तो ये देखें, आप देख रहे हैं कि इसको जो है ना ये ट्यूज़र के साथ इसको मैं उठा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे एक इसका जो है ना स्क्रू बचा हुआ था, वो मैंने खोल लिया अब। और ये इस तरह से इसकी जो है ये बैक डब्बी ओपन हो जाती है। तो ये हमने ओपन कर ली इसकी बैक डब्बी, और अब इसको जो है तसल्ली से देखते हैं इसका जो ग्रिप है वो कौन सा और कहाँ लगा हुआ है। जैसे जैसे निकालना वैसे ही लगाने हैं हमने इंशाल्लाह। तो ये देखें, इसके जो ना डिस्प्ले वाला ग्रिप ये स्पीकर वाली साइड पे लगा हुआ है, और ये वाला जो है ये वाला दोस्तों डिस्प्ले वाला है एलसीडी का। और वो जो निकल गया है इसका ये छोटा पीछे सर्किट लगा हुआ है, वो जो फिंगर थंब जो है इसका ये उसका था ग्रिप जो निकल गया है। और ये जो स्पीकर के हमने टांके भी उतार दिए हैं, इसकी स्क्रीन वाला जो है ग्रिप वो भी हमने निकाल दिया है, और यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है वो भी निकाल दिया, ठीक है। और एक यहाँ पे लगा हुआ है दोस्तों। चीज़ को जो है ना बड़ी एहतियात से और ध्यान से खोलना चाहिए, ताकि या चीज़ चाहे आने की हो तो आने की हो किसी की, तो हमें तो अपना काम करना, तो उसमें जो है ना हमें नुकसान नहीं करना चाहिए किसी का भी, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है इसके वो सिग्नल और वाईफाई वाली जो वायरें लगी हुई हैं ये वो भी हमने निकाल दी हैं दोस्तों। और ये जो ग्रिप है ये भी निकाल दी। ये कैमरे जो लगे हुए हैं ये दोस्तों इनका ग्रिप है, और ये बैटरी के जो तारे हैं वो भी हमने निकाल दिए हैं। और इधर जो है एक साइड पे जो है ना ये जहाँ पे काली टेप लगी हुई है, ये जो अब उतार रहे हैं, यहाँ पे टच का ग्रिप लगा हुआ है दोस्तों, ये देखें। और ये भी हमने निकाल दिया है। इस तरह से दोस्तों आपने सारी चीज़ें जो है ठीक तरह से उतार लेनी है। उतारने के बाद जो है ना सर्किट को आराम से उठा लेना है। और ये देखें, ये इसको मैंने इसलिए खोला दोस्तों, सबसे पहले इसका जो है ना चार्जिंग जैक टूटा हुआ है, इसका चार्जिंग जैक डालेंगे। हो सकता है इसकी बैटरी लो होने की वजह से ये ऑन ना हो रहा और बैटरी भी पड़े की डेड हो गई हो, तो बैटरी को भी सप्लाई पे लगा देंगे इंशाल्लाह। और इसका जो है ना सबसे पहले हम चार्जिंग जैक चेंज कर लेते हैं। तो इस पर लगता है दोस्तों E4 वाला जैक, जो आईटेल वाले आईटेल कह रहा हूँ, वो जैज़ डिजिट मोबाइल में भी लगता है, क्यू वाले मोबाइल में भी लगता है, i6 मेटल जो है ये ओल्ड वर्जन जो है इनमें टच जो है उनमें भी लगता है। तो ये रेगुलर जैक है, मिल जाता है, इसके लिए जो है ना कोई मुश्किल बात नहीं है। तो इसके जो है ना हमने पॉइंट वो सारे बना लिए हैं, ये देखें पॉइंट साफ़ कर लिए इनके। और अभी जो है आपको जैक भी दिखा देते हैं जो इस पर लगाना है E4 वाला, ये देखें ये वाला जैक है। और दोस्तों मेरे पास मैकेनिक वालों की सोल्डर पेस्ट जो है वो है, और ये बहुत ही ज़बरदस्त है। मैं पहले भी 3-4 वीडियोस में बता चुका हूँ। तो ये बड़ी कमाल की चीज़ है दोस्तों। इससे जैक लगाना जो है ना वो बिल्कुल आसान है। जो सोल्डर वायर लेके बैठते हैं ना, तो बार बार वो लगाते रहते हैं, कभी टांका लगता है कभी नहीं लगता, तो उस चीज़ से जो है ना आपकी जान छूट जाएगी। तो ये जो है मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है दोस्तों। ये मैक्सिमम 500-550 रुपये की मिलती है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो अब मैकेनिक वालों का काफ़ी अभी लेके आ चुका हूँ इंशाल्लाह। तो नेक्स्ट वीडियो जो होगी इंशाल्लाह उसमें मैकेनिक वालों का काफ़ी इस्तेमाल करेंगे। बहुत ही कमाल की चीज़ें हैं दोस्तों। आहिस्ता से मैं जो है इसी कंपनी की चीज़ें ले रहा हूँ। तो इंशाल्लाह 1-2 दिन में पैड भी आ जाएगा दोस्तों। आपके साथ शेयर करता हूँ, क्योंकि वीडियो हर एक आपके पास जो है भेजता हूँ, बना के अपलोड करता हूँ, तो इसीलिए आपके साथ ये सारी बातें शेयर करता हूँ। तो मुझे मतलब अलग से खुशी महसूस होती है कि जो मेरे दोस्त हैं वो मुझसे सुनते हैं। तो कमेंट्स भी किया करें दोस्तों, बताया भी करें।
हक बनता है आपका, क्योंकि मैं आपके लिए ये सारी बातें करता हूँ तो आप सुनते हैं और कमेंट्स वगैरह नहीं करते हैं, तो ये अच्छी बात तो नहीं है। तो अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे पास ऐसी ही वीडियोस होती हैं जो आप तक पहुंचाने में हम जो है ना मसरूफ़ रहते हैं। तो इंशाल्लाह आगे जो है वीडियो आनी है आप तक। वो 32 इंच LED है दोस्तों, उसके जो है हमने लैंप कार्ड का जो प्रॉब्लम था, उसमें जो उसके अंदर लाइटें हैं राड, वो हमने चेंज किए हैं। तो उसकी वीडियो भी बनाई हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, अभी वो आप तक पहुंचाएंगे। और नेक्स्ट भी अगर आप कमेंट्स करेंगे तो उसमें भी बताएंगे इंशाल्लाह आपको कि नेक्स्ट वीडियो कौन सी आनी है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स का काम भी साथ साथ कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और मोबाइल का भी कर रहे हैं दोस्तों। मेरा कंप्यूटर का भी काम है, लैपटॉप का भी काम है अल्हम्दुलिल्लाह। आप किसी भी मुतल्लिक जो है कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है दोस्तों। आपके लिए बैठे हैं तो इंशाल्लाह आपको ही गाइड करेंगे अल्लाह के हुक्म से। तो ये देखें हमारा माशाल्लाह जैक जो है वो परफेक्ट लग चुका है दोस्तों। काविये से हमने इसलिए लगाया है दोस्तों कि इसका जो टच वाला ग्रिप है वो ऊपर लगता है, और उसका जो टच वाली जो स्ट्रिप है वो ऊपर लगती है दोस्तों, और टच का जो ग्रिप है वो बिल्कुल साथ बना हुआ है, आप देख रहे हैं ना ये। इसलिए इसका जो जैक है वो हमने काविये से लगाया, हीट गन से नहीं लगाया, कि इसका जो ग्रिप है वो ख़राब ना हो जाए। ठीक है दोस्तों। तो अब हमारा जो है ये ओके हो गया। वीडियो को मैंने छोटा वो कर दिया, अपना जूम कम कर दिया दोस्तों वीडियो का। और ये देखें इसका जो LCD का ग्रिप है वो भी हमने लगा दिया है, और ये जो इसका कैमरे वाला ग्रिप है अभी ये भी लगा देते हैं। इसको जल्दी से जो है ना दोस्तों फ़िट कर लेते हैं। फ़िट करके फिर इसको चेक करेंगे इंशाल्लाह, चार्जिंग भी लगाएंगे, चेक करेंगे ये जो है ना इसका सिर्फ चार्जिंग जैक का प्रॉब्लम था, बैटरी का प्रॉब्लम था, या इसके अलावा कोई और फॉल्ट है इसमें। अगर कोई और होगा तो वो भी इंशाल्लाह आपके सामने क्लियर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। साथ ही बेल आइकन का बटन है वो भी दबा दीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली जो नई वीडियोज़ हैं वो आप तक बआसानी पहुंच सके। ठीक है दोस्तों। तो हमने फिंगर का ग्रिप भी लगा दिया, डिस्प्ले का ग्रिप भी लगा दिया, कैमरे का ग्रिप भी लगा दिया, और जो इसकी सिग्नल वाली वायर्स हैं वो भी लगानी है। यहाँ पे जो स्क्रू लगा हुआ था वो भी हमने लगा देना, ताकि ये स्क्रू जो है दोस्तों ये लाजमी लगाने हैं, ताकि फ़िटिंग के बाद जो है आपका बोर्ड जो है अगर आप नहीं लगाएंगे तो वो अंदर जो है ना हिलता रहेगा, आवाज़ आती रहेगी, जिससे आपका नुकसान हो सकता है, इसकी स्ट्रिपें वगैरह ख़राब हो सकती हैं। ठीक है, इस चीज़ का दोस्तों ध्यान रखना है। तो ये देखें इसके जो है सिग्नल वाले जो वायरें थी वो भी हमने लगा दी हैं, एक लगा दी और दूसरी भी ये अब टच कर दी है हमने। ठीक है, और ये रही बैटरी वाली तारें जो हैं इसकी। तो दोस्तों इसको हमने जो है ना सप्लाई पे भी लगाया है। ठीक है, क्योंकि पहले भी ये ऑन नहीं हो रहा था, इसका मसला यही था, क्योंकि काफ़ी दिनों से बंद पड़ा हुआ है। तो सप्लाई पे मैक्सिमम इसको मैंने जो है 5 मिनट लगाया है। तो सप्लाई पे लगाने के बाद जो है अभी इसकी सारी फिटिंग कंप्लीट हो चुकी है, और ये स्पीकर के जो 2 टांके हैं वो भी हमने लगा देने हैं। ये देखें स्पीकर के जो 2 टांके हैं वो भी हमने लगा लिए, क्लियर कर लिए। अब जो है इसको जल्दी से जो है ना आपको चेक करवाते हैं बंद करके। ठीक है, तो ये जो स्पीकर है इसका ये यहाँ पे फिट होगा, इसकी जगह इसी में बनी हुई है दोस्तों। हर चीज़ को ध्यान से एहतियात से जो है ना किया करें, ताकि किसी भी किस्म की कोई ख़राबी या कोई परेशानी ना आए। तो ये देखें फ़िटिंग बिल्कुल ओके हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी जो है ये वाला जैक इसका जो निकला है पहले वाला, अभी जो है इसको ये चार्जिंग पिन लगाते हैं और आपके सामने आपको दिखाते हैं कि हमारा जो मोबाइल टैब है, डिवाइस है, ये ओके हुई है या नहीं। ठीक है, तो अभी तक इसने पावर नहीं ली, चार्जिंग शो नहीं की, तो जस्ट हमें वेट करना पड़ेगा कुछ सेकंड। तो अभी चेक करते हैं। ये देखें माशाल्लाह हमारा जो डिवाइस है दोस्तों ओके हो चुकी है। तो इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।